नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राश कवी रामधारी सिंग देनकर्जी द्वारा लिखी गई रश्मी रथी के प्रथम सर्ग के बहुत ही अच्छा चित्रन किया है इनोंने, मैं इसका पाठन करती हूँ जै हो, जग में जले जहां भी नमन पुनीत अनलको, जिस नर में भी वसे हमारा नमन तेज को बलको किसी फ्रिंत पर खिले विपिन में पर नमस्य है फूल, सुधी खोचते नहीं गुनों का आदि, शक्ति का मूल मूच नीज का भेदन माने वही शुर्ष्ट ग्यानी है, दया धर्म जिसमें हो, सबसे वही पुझ प्राणी है क्षत्रुय वही भरी हो जिसमें निर्भैता की आग, सबसे शुर्ष्ट वही ब्रामण है, हो जिसमें तब त्याग तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, पाते हैं जग में प्रश्ष्टी अपना कर्तब दिखला के, हीन मूल की और देख जग कलत कहे या ठीक, वीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक जिसके पिता सूर्य थे माता कुंती सती कुमारी, उसका पलना हुआ धार पर बहते हुई पिटारी सूत वंश में पला चखा भी नहीं जननी का क्षीर, निकला कर्ण सभी योगों में तब भी अद्भुद्वीर तन से समर शूर, मन से भावुक, स्वभाव से दानी, जाती गोत्र का नहीं, शील का, पौरुष का अभिवानी ज्यान ध्यान, शस्त्रास्त्र, शास्त्र का कर सम्यक अभ्यास, अपने गुण का किया करनने, आप ही स्वेम सुविकास अलग नगर के कोला हल से, अलग पुरी पुर्जन से, गठिन साधना में उद्योगी लगा हुआ तनमन से निज समाधी में नीरत, सदा निज करमठता में चूर, वन्य कुसुम सा खिला करन, जग की आँखों से दूर नहीं फूलते कुसुम मात्र राजाओं के उपवन में, अमित बार खिलते वे, पूर से दूर कुंज का नन में, समझे कून रहस, प्रकृती का बड़ा अनोखा हाल, गुदरी में रखती, चुन-चुन कर बड़ी कीमती लाल, जलद पटल में छिपा, किन्त रवी कब तक र सकता है, भाकर समय एक दिन आखिर उठी जवानी जाग, फूट पड़ी सबके समक्ष पौरुष की पहली आग, रंग भूम में अरजुन था जब समा अनोखा बांदे, बढ़ा वीड भीतर से सहसा करन शराजन साते, कहता हुआ, तालियों से क्या रहा गर्व में फूल, अर तुने जो जो किया, उसे मैं भी दिखला सकता हूँ, चाहे तो कुछ नहीं कलाएं भी दिखला सकता हूँ, आँख खोल कर देख, करन के हाथों का व्यापार, फूले सस्था सुयर्ष प्राप्त कर उस नर को धिकार, इस प्रकार कह लगा दिखाने, करन कलाएं रण की, सभा इस्तब्द रह गई, रह गई, आँख टंगी जन जन की, मंत्र मुग्ध सामोन चतुर्दिक जन का पारावार, गुंज रही थी मात्र करन की धन्वा के टंकार, फिरा करन त्यों सादु सादु कह उठे शकल नर्नारी, राजवन्ष के नेताउं पर पड़ी विपत अतिभा द्रोन, भिश्म, अर्जुन, सब फीके, सब हो रहे उदास, एक सुयोधन बढ़ा, बूलते हुए, वीर शाबाश, द्वंद युद्ध के लिए पार्त को फिर उसने ललकारा, अर्जुन को चुपही रहने का गुरु ने किया इशारा, कृपाचार ने कहा, सुनो हे वीर अनजान, भरत वंश, अवतंस पांड की अर्जुन है संतान, क्षत्र यह है, यह राजपुत्र है, यों ही नहीं लड़ेगा, जिस तिस से हाथा पाई में, कैसे गूद पड़ेगा, अर्जुन से लड़ना हो, तो मत कहो सभामे मोन, नाम धाम कुछ कहो, बताओ के तुम जा जाती हो कौन, जाती हाईरी जाती, कर्ण का रिधैक शुब से डोला, कुपित सूर की और देख वे वीर क्रोथ से बोला, जाती जाती रटते जिन की पुंजी के वल पाखंड, मैं क्या जानू जाती, जाती हैं ये मेरे भुजदंड, उपर सीर पर कनक छत्र, भीतर काले के क शर्माते हैं नहीं जगत में जात पूछने वाले, सुत पूतर हूँ मैं लेकिन थे पिता पार्थ के कौन, साहस हो तो कहो, गलानी से रह जाओ मतमौन, मस्तक मुचा किये जाती का नाम लिये चलते हो, पर अधर्म मैं शोषन के बल से सुख में पलते हूँ, अधम जातियों से थर-थर कांपते तुम्हारे प्राण, चल से मांग लिया करते हो अंगुठे का दान, पूछो मेरी जाती रखती हो तो मेरे भुजबल से, रविसमान दी पितललाट से, और कवच कुंदल से, पढ़ो उसे जो जलक रहा है मुझ में तेज प्रकाश, मेरे रोम रोम में अं का तेज जरा मुझको भी तो दिखलावे, अभी छीन इस राजपुत्र के कर से तीर कमान, अपनी महाजात की दूँगा मैं तुमको पहचान, कृपाचार ने कहा, रिथा तुम कृद्ध हुए जाते हो, साधारन सी बात उसे भी समझ नहीं पाते हो, राजपुत्र से बिना होता हो अगर अकाज, अरजित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज, करन हत प्रभ हुआतनिक, मन ही मन कुछ भरमाया, सहे न सका अन्याय, सुयोधन बढ़कर आगे आया, बोला, बड़ा पाप है करना, इस प्रकार अपमान, उस नरका जो दीप रहा हो, सचमच मूल जानना बड़ा कठीन है नदियों का, वीरों का, धनुष छोड़ कर और गोत्र क्या होता रंधीरों का, पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर शूर, जात जाते का शोर मचाते केवल कायर ख्रूर, किसने देखा नहीं, करन जब निकल भीड से आया, अनाया से आतंक एक संपून सभा पर चाया, करन भले ही सूत पुत्र हो, अथवा, श्वप्च, चमार, मलिन, मगर, इसके आगे हैं सारे राजगुमार, करना क्या अपमान ठीक है इस अनमोल रतन का, मानवता की इस विभूति का, धरती के इस धन का, बिना राज जी यदि नहीं वीरता का इ उने सकल संचार, अंग देश का मुकट करन के मस्तक पर धरता हूं, एक रज इस महावीर के हित अरपित करता हूं, रखा करन के सिर पर उसने अपना मुकट उतार, गुंजा रंग भूम में दुर्योधन का जैजेकार, करन चकित रह गया सुयोधन की इस परम कृपा से, फू पर्योधन ने रिधे लगा कर कहा, बंध, हूँ शांत, मेरे इस खुद्रोबहार से, क्यों होता उदभ्रांत, किया कोंसा त्याग अनोखा दिया राज यदि तुझको, अरे धन्य हो जाएं प्राण, तु ग्रहन करे यदि मुझको, करन ओर गल गया, हाए, मुझ पर भी इ एक प्राण, दो ते, भरी सभा के बीच आज तुने जो मान दिया है, पहले पहल मुझे जीवन में जो उत्थान दिया है, उरिन भला हूंगा उससे चुका कौन सा ताम, क्रिपा करें दिनमान क्याम, तेरे कोई काम, फिर खड़े हो गए करन को मुधित, मुध पुर्वासी होते ही हैं लोग शूरता पूजन के अभिलाशी, चाहे जो भी कहे द्वेश, इरश्या, मिध्या, अभिमान, जनता निज अरद्ध वीर को पर लेती पहचाम लगे लोग पूजने करन को कुमकुम और कमल से, रंग भूम भर गई चतुर देख पुल का कुल कलकल से, विनैपूर्ण प्रतिवंदन में जो जुका करन सवी शेष, जनता विकल पुकार उठी, जै महराज अंगेश महराज अंगेश, तीर सा लगा रिधे में जाके, विफल ख्रोध में कहा भीम ने, और नहीं कुछ पाके धे की जाड़े पूँच आज तक रहा यही तो काच, सूत पुत्र किस तरह चला पाएगा कोई राच दुर्योधन ने कहा, भीम जूठे बकबक करते हो, कहलाते धर्मग, द्वेश का विश्मन में धर्ते हो बड़े वन्ष से क्या होता है, खोटे हो यदिकाम, नर का गुण उज्वल चरित्र है नहीं वन्ष धनवधान, सच मुझ ही तो कहा करनने, तुम्ही कौन हो, बोलो, जन्मे थे किस तरह, ग्यात हो, तो रहसे ये खोलो अपना आउगों नहीं देखता, अजब जगत का हाल, निज आँखों से नहीं सूचता, सच है अपना भाल कृपा चार आग बड़े बीच में, बोले छी, ये क्या है, तुम लोगों में बची नाम को भी क्या नहीं हया है चलो, चले घर को, देखो, उन्हे को आई शाम, ठके हुए होगे तुम सब, चाहिए तुम्हें आ रहा रंग भूम से चले सभी पुर्वासी मोद मनाते, कोई कर्ण, पार्थ का कोई गुण आपस में गाते सबसे अलग चले अर्जुन को लिये हुए गुरुद्रोमन, कहते हुए पार्थ, पहुचा यह राहु नया फिर कौन? जन्मे नहीं जगत में अर्जुन, कोई प्रतिबल तेरा, तंगा रहा है एक इसी पर ध्यान आस तक मेरा एकलव्वे से लिया अंगुथा, कढ़ीन मुक से आ, रख जाता हूँ निश्कन तक बेटा, तेरी रह मगर आज जो कुछ देखा, उससे धीर छेलता है, मुझे कर्ण में चरम दीरता का लक्षन मिलता है बढ़ता गया अगर निश्कन तक यह उद्भट भट बामल, अर्जुन, तेरे लिए कभी यह हो सकता है काल सोच रहा हूँ क्या उपाई, मैं इसके साथ करूँगा, इस प्रचंड तम धूम के तुका कैसे तेज हरूँगा शुष बनाऊंगा निकर्ण को, यह निश्चित है बात, रखना ध्यान विकट प्रतिभट का, पर तुम भी है तात रंग भूमिसे लिए कर्ण को, कौराव शंख बजाते, चले जुमते हुए खुशी में गाते, मोज बनाते कंचन के युग शैल शिखर समसुगठित, सुघर सुवर्ण, गलबाही दे चले परसपुर दुरियो धनाऊं कर्ण बड़ी तुप्त के साथ सूर्य शीतल अस्ता चल परसे, चुम रहे थे अंग पुत्र का, स्निप्थ सुको मल करसे आज न था प्रियों नहें दिवस का समय सिध्ध अवसान, विरम गयाक्षन एक क्षितिच पर गती को छोड़ विमान और हाए, रनिवास चला वापस जब राज भौन को, सब के पीछे चली एक विकला मसोस्ती मन को, उजड़ गए हूं सुपन की जैसे हार गई हो दां, नहीं उठाए उठ पाते थे कुन्ती के पां।